तो कैसे हो दोस्तों। देखो मैंने रात कहा ही था आपको शाम को कि कितना बढ़िया मौसम हो रहा है। ये देखो बारिश भी हुई है सुबह और अभी थोड़ी ठीक है मौसम। अभी हवा चल रही है ठंडी ठंडी। फिर से बारिश होने लगी है थोड़ी थोड़ी, वैसे गिर रही है, शायद पड़ेगी दोबारा बारिश। पहुंच गया हूँ और बारिश होने लगी थी बाहर। शुक्र है वो तो मेरे को एक मेरा फ्रेंड मिल गया जिसके साथ मैं जल्दी से आ पाया। तो चलो मिलते हैं फिर। आज हम अपने काम पे, ये मेरा ऑफिस, यहाँ मैं बैठता हूँ।